हेलो गाइस, वेलकम टू माय बैक टू चैनल। आज हम ये दोनों बोट का रेस करने वाले हैं। इनसे एक शैम्पू से देखते हैं कौन सा बोट ज़्यादा तैरता है। चलो बाहर में। गाइस हम लोग आ गए। अब यहाँ पर शैम्पू और इंक लगाएंगे। नीचे देखो, देखना कौन सा बोट सबसे ज़्यादा तैरता है। सीधे अब इस पे शैम्पू लगाएंगे, देखना है। देखना कि दोस्तों, वीडियो मत करना दोस्तों। अब इंक लगाएंगे, देखना। ओके, शैम्पू तो लगाया है, इंक लगा। दोस्तों देखो, ये लगाए हैं दोनों साइड में। देखना है कौन सा बोट सबसे ज़्यादा तैरता है। कैमरा देखो। ओके, 10, 3, 2, 1 तो वो बोट सबसे ज़्यादा तैरता है। दोस्तों दोस्तों वो वाला बोट सबसे ज़्यादा प्यारा है। वो बोट जीत गया दोस्तों। और एक बार करके दिखाते हैं, तुम सब देखना। ओके दोस्तों, ये लगा दिए हैं, अब देखना। ओके, एंड 3 एंड 2 1। अब उल्टा करेगा है दोस्तों। वो बॉडी फास्ट है, शैम्पू वाला बॉडी फास्ट है दोस्तों। शैम्पू वाला बॉडी फास्ट है और इनके वाला बोट फास्ट नहीं है। शैम्पू वाला बोट गोल गोल घूम रहा है और इंक वाला बोट एक जगह में रुक के है। इंक वाला बोट एक जगह घूर रहा है। दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना। नीचे ऑल बेल आइकन ऑन कर देना और कमेंट में लिखना कौन सा बोट सबसे तुमको अच्छा लगा। ओके, गुड बाय, टाटा।